أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم حاضر موجود تمام شرکاء کو جماعت اسلامی سنتار کی طرف سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں ان کا کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکالا حاضرین محترم یہ جو وقت آپ نے نکالا ہے یہ سراسر صرف اللہ کے لیے اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے نکالا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کا مفہوم جس طرح سے ہے کہ فرشتے اس محفل کو اپنی رحمتوں کے رحمت کے پروں میں لپیٹ دیتے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی مجلس جو ہوتی ہے اور ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جس کا مفہوم کچھ اس طرح سے ہے کہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے ان محفلوں میں کہ جس میں پوری پوری محفل گزر جاتی ہے اور اللہ کا ذکر سامنے نہیں آتا کوئی حدیث اس میں نہیں آتی کوئی قرآن کی آیت تلاوت نہیں ہوتی کوئی اللہ کا ذکر نہیں ہوتا اس میں اپنے پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں تلاوت قرآن پاک سے تلاوت کے لیے میں دعوت دیتا ہوں محمد حسان بھائی کو کہ وہ آئے اور تلاوت قرآن پاک سے ہمارے اس پروگرام کا آغاز کرتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 51-56 تلاوت کی جاتی ہے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين فتوى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون
الصلاة يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون صدق الله العظيم. إن آيات तर्जुमा पेश किया जाता है. शुरू करता हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बेहद मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है. या अय्युहल्लज़ीना आमनू ऐ वो लोग जो ईमान लाए हो ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा अवलिया यहूद और नसारा को दोस्त मत बनाओ. बाज़ुहुम औलिया उबाज उनके बाद बाज के दोस्त हैं यानी वो एक दूसरे के दोस्त हैं. वो मैया तवल्लहुम मिनकुम फइन्नहु मिन्हुम जो उनसे दोस्ती करेगा तुम में से बेशक वो उन्हीं में से है. इन्नल्लाहा ला यहदिल क़ौमस ज़ालिमीन यकीनन अल्लाह ताला ज़ालिमों को हिदायत नहीं देता. फतरल्लज़ीन फी क़ुलूबिहिम आप देखेंगे उन लोगों को कि जिनके दिलों में मरज बीमारी है मुनाफिकत है. युसारिऊन फीहिम कि वो जल्दी करते हैं उनमें यानी कि उनके साथ दोस्ती के लिए उनके अंदर घुसे चले जाते हैं. यकूलून नख्शा और वो कहते हैं कि हमें डर है इस बात का. अंतुसी बना दाया ये कि हमारे ऊपर कोई गर्दिश आ जाए कोई ऐसे हालात आ जाए कि हमें मुसलमानों से भी कुछ ना मिले और कुफार से भी हमें कुछ ना मिले तो हमें मुसीबत है कि चलो ये है कि हम उनसे दोस्ती किए रखेंगे अगर मुसलमानों को पता ना हुई मुसलमान कामयाब ना हुए तो हम कुफार के साथ रहेंगे उनके फवायद हासिल करेंगे. फासर तो आप वहीं जा दिया बिल्कुल तो करीब है कि अल्लाह ले आए पता और अमर इंदी या कोई और फतह की सूरत अपनी जानिब से. फयुस्बिहु अला मा असरहु तो वो होंगे उस बात पर जो उन्होंने छुपाया कि अंतसीम अपने दिलों में नादिमी शर्मिंदा होंगे अपनी इस मुनाफिकत पर वो फिर शर्मिंदा होंगे. वयकूलुल्लज़ीना आमनू और वो कहेंगे वो लोग जो ईमान लाए कहा उलाइकल्लज़ीना अक़सम क्या यही है वो लोग जिन्होंने कसमें उठाई बिल्लाही अल्लाह की जहदाइकानी पुख्ता कसमें इन्नहुम लमाअकुम यकीनन वो तुम्हारे साथ हैं यानी मुनाफिकीन तो अपने आप को मुसलमानों के साथ साबित करने के लिए कसमें उठाएं कि हम तुम्हारे साथ हैं तुम फिक्र ना करो और अंदरून खाना कुफार के साथ हैं. हबितत आमालुहुम ज़ाया हो गए उनके आमाल जो उन्होंने ज़ाहिरी मुसलमान होने की सूरत के अंदर उन्होंने जो नेक आमाल किए भी थे अल्लाह ताला ने उनके वो ज़ाया कर दिए. فاصبحوا خاسرين تو وہ ہوں گے نقصان اٹھانے والے. یا ایھا الذین آمنوا اے وہ لوگ جو ایمان لائے ہو من یرتد منکم جس نے روح گردانی کی یا جو پھر گیا منکم تم میں سے عن دینہ اپنے دین سے فسوف یأتی اللہ عن قریب لائے گا اللہ بقوم ایسے قوم کو کہ یحبہم کہ وہ اللہ سے محبت کریں گے ویحبونہ یحبہم کہ اللہ ان سے محبت کرے گا ویحبونہ اور وہ اللہ سے محبت کریں گے. اذلۃ علی المؤمنین وہ کافروں کے حق میں نرم ہوں گے. اعزت علی الکافرین اور کفار کے حق میں سخت ہوں گے. یجاہدون فی سبیل اللہ وہ جہاد کریں گے اللہ کے راستے میں. ولا یخافون لومۃ لائم اور وہ نہیں خوف کریں گے کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کا. بے شک جہاد کرنے والوں کو دہشت گرد کہا جائے یا جو بھی کہا جائے وہ اس کی پرواہ نہیں کریں گے. ذالک فضل اللہ یہ اللہ کا فضل ہے. یؤتیہ من یشاء جسے وہ چاہتا ہے دیتا ہے. واللہ واسع علیم اور اللہ بے حد وسعت والا علیم جاننے والا ہے خوب جاننے والا ہے. انما ولیکم اللہ اور یقیناً تمہارا دوست اللہ ہے. ورسولہ اور اس کا رسول ہے. والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے الذين يقيمون الصلاة جو نماز قائم کرتے ہیں ويؤتون الزکاة زکات ادا کرتے ہیں وهم راکعون اور وہ خشوع اختیار کرنے والے رکوع کرنے والے
ومن يتولى الله اور جو دوستی کرے اللہ سے اور رسول اور اس کے رسول سے والذین آمنوا اور ان لوگوں سے جو ایمان لائے فإن حزب اللہ تو بے شک اللہ کا گروہ هم الغالبون وہی غالب ہونے والے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان آیات کے مطابق عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام اس پر ہوا مجروح جو بازار طائف میں. جی ہاں میں اس ہستی کے بارے میں بات کر رہا ہوں جس نے ہمارے لیے طائف میں پتھر کھائے, راتوں کو روتا رہا اور ایک ہی اللہ تعالیٰ سے ان کی دعا رہی کہ اللہ میری امت, میری امت, اللہ میری امت. ناطے رسول مقبول کے لیے میں دعوت دوں گا طلحہ بھائی کو جو اسٹیج پر آئیں گے ناطے رسول مقبول. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درود شریف پر اللہ وصلی وسلم علی محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. سکون پایا ہے بے کسی میرے جنازے
बदल गया हूँ, सुकून पाया है बेबसी में, हुदूद हम से निकल गया हूँ, प्यार नजर जब आ गया मैं तो कैसे फखर इस्लाम काजी मीर जमात इस्लामी हसन अब्बास से गुजारिश करूंगा कि स्टेज पे तशरीफ दें। कईयम जमात इस्लामी जिला अड्डा मोहम्मद बिलाल भाई से गुजारिश है कि आप इस स्टेज पर तशरीफ लें। हज़रत मुकर्रम, अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है कि कुंतुम खैरा उम्मतन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिलमारूफ वतनहौन अनिल मुनकर वतुक़रिरून बिल्लाह, कि तुम वो बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों के लिए निकाली गई हो, तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो और बुराई से रोकते हो और अल्लाह पर ईमान लाते हो। हमारा अगला खिताब अमीर जमात इस्लामी हसन अब्दार का, प्रोफेसर फखर इस्लाम काजी साहब का है। आपका टॉपिक है फरीजा इकामत दीन और हमारी जिम्मेदारी। मैं गुजारिश करूंगा जनाब अमीर जमात इस्लामी से हसन अब्दार से कि वो आए और हमारे सामने फरीजा इकामत दीन के बारे में बात करें। ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه، ضعف الطالب والمطلوب. فقدر الله حق قدره، إن الله لقوي عظيم. الله يستفي من الملائكة رسلا ومن الناس، إن الله سميع بصير، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده، واجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، وسماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله ومولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم. بلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين الشاكرين، والحمد لله رب العالمين. तुम्हारे लिए एक मिसाल बयान की जाती है, उसको जरा गौर से सुनो। बेशक जो लोग अल्लाह को छोड़कर दूसरी हस्तियों को अपने जिंदगी के अंदर पुकारते हैं, वो लोग एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते, अगर से वो सारे इस काम के लिए जमा हो जाएंगे। और अगर अगर मक्खी उनके सामने से दूसरी उठा कर ले जाए तो वो उससे छीन नहीं सकते, वापस नहीं ले सकते।
मांगने वाले को भी कमजोर हो, जिससे मांगता है वो भी कमजोर हो। लोगों ने अल्लाह ताला की वैसी कदर नहीं की जैसी कदर करनी चाहिए थी। बिलाशुबा अल्लाह बड़ी कुवतों वाला बड़ा जबरदस्त है। अल्लाह अपने रिश्तों में से पैगाम रसान चुन लेता है और लोगों में से भी चुन लेता है। बेशक अल्लाह सुनने वाला देखने वाला है। वो जानता है जो कुछ इनके सामने है, जो कुछ से गुजर चुरा और सारे के सारे मामला अल्लाह की तरफ लौटते हैं। ऐ ईमान वालों, रुकू किया करो, सजदा किया करो, अपने रब की बंदगी किया करो, अच्छे अच्छे काम किया करो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। और अल्लाह की राह में खूब मेहनत किया करो, जिस तरह मेहनत करने का हक है उसने तुमको इस काम के लिए चुन लिया है। और तुम्हारे इस दीन के अंदर उसने कोई तंगी नहीं रखी गई, ये वही दीन तुम्हारे बाप इब्राहिम वाला है, उसी ने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा इससे पहले भी और अब भी, ताकि अच्छी तुम्हारे ऊपर गवाह हो जाए और तुम लोगों पर गवाह बन जाओगे। तो लिहाजा नमाज कायम रखो, ज़कात अदा करो और अल्लाह से जुड़ते रहो, अल्लाह से जुड़ते रहो, वही तुम्हारा मौला है। क्या खूब तुम्हारा मौला है, क्या खूब तुम्हारा मददगार है। अल्लाह के बराम सूरह हज की आखिरी आखिरी रुकू मैंने आपके सामने खिला होगा। अल्लाह ताला मालिक कुल, खालिक कुल, राज़िक कुल, मुकन्नर कुल, रब कुल, एक राई के दाने के बराबर किसी का इस कायनात में कोई इख्तियार नहीं है, किसी हवाले से किसी का कोई इख्तियार नहीं। जिसको थोड़ा बहुत इख्तियार दिया हुआ है वो अल्लाह ही का दिया हुआ है, वो जब चाहेगा वापस लेकर बंदे वही कमी रख देते। अल्लाह ताला अपनी शान और कुदरत के साथ करवा रहे एक मिसाल दी, तो बड़ी मिसाल नहीं दी अल्लाह ताला, मिसाल समझाने के लिए भी है। और हमारे सौ सारी दुनिया के बड़े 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 इकट्ठे होते नेक लोग भी इकट्ठे हो जाएंगे, बुरे लोग भी इकट्ठे हो जाएंगे, वो लीडर भी इकट्ठे हो जाएंगे, सारे इकट्ठे हो जाएंगे। फरमाया एक मक्खी भी पैदा नहीं कर सकते, एक मक्खी नहीं बना सकते। मैं कहता हूं मक्खी का पर अगर चूक जाए उसे जोड़ नहीं सकते। एक नौजवान लड़के कहते हैं सर अल्फी से हम जोड़ लेंगे, अल्फी से जोड़ोगे तो मक्खी मरी जाएंगे। फरमाया फिर मक्खी जब किसी जगह पर बैठती है तो कुछ न कुछ उठा के ले जाती है। कोई बड़े से बड़ा आज तक पैदा नहीं हुआ ना जिंदा होना होगा कि मक्खी से वो चीज वापस ले सके। फरमाया मांगने वाले को भी कमजोर हो और जिस सहारे में भी चल रहा है वो भी कमजोर, मांग उससे सहारा उसका ले जो ताकत वाला है, जिसको जवाब ना जिसको कमजोरी धोरी उसके सारे आल्लाह ताला होगा। नबी अलैहिस्सलाम जो दीन लेकर आए थे उसमें अल्लाह की जात बुनियादी तब तक हर मुसलमान से ये तवक्को की जाती है कि अपने अल्लाह के साथ ताल्लुक मजबूत करें। जो जितना ही अल्लाह को पहचानेगा, जितना ही अल्लाह को जानेगा, उतना ही अल्लाह के साथ उसका ताल्लुक मजबूत होगा। माफ़ में लाई सूफिया का बहुत बड़ा मौजू है। सूफिया ने जो इस्लाम की तारीफ की है वो बड़ी भारी सही है। हम आमतौर पर उस लाइन में बड़ी जल्दी चढ़ जाती है, लेकिन ये नहीं देखते कि लोगों ने जो बात कही है वो क्या क्या सूफिया के यहां इस्लाम की तारीफ पता है क्या क्या कहते हैं मुंह तू कबल लगता मुंह तू कबल लगता मुंह मरने से पहले मर जाओ, मरने से पहले मर जाओ, ये इस्लाम है। मरने से पहले मर जाओ ये इस्लाम है। नहीं समझ आ रही बात, मरे हुए शख्स की वो अपनी मर्जी होती है, उसका इख्तियार होता है, उसकी चाहत होती है,
पर्दे में पड़ा हुआ है, जैसे डायलटर है, जैसे बल्बलटर है, उल्टा कर रहे, सीधा कर रहे, खड़ा कर रहे, और जो मर्जी उसको पहना रहे, उसका कोई इख्तियार नहीं है, उसकी तो मर्जी नहीं है, उसकी कोई चाह नहीं है। ये सूफिया इस जुमले का मतलब है, मूतू कब्ल अन तमूत, मरने से पहले मर जा, अपनी जिंदगी में अपनी मर्जी को छोड़ दे, अपनी मैं को छोड़ दे, उस मैं को ले जो अंदर दे रहा है, अल्लाह की चाह पे आ जा, अल्लाह की मर्जी पे आ जा, ये अल्लाह के दीन, अल्लाह का मुकालबा करता। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी सुनी, ला यकूल मोमिन हत्ता यकूल हवाहु तबअन लिहादिहि, कोई शख्स अपने से मुसलमान हो नहीं सकता जब तक उसकी ख्वाहिश, उसकी इरादा, उसकी चाहत उस चीज के ताबे ना हो जाए जो मैं लेकर आया है, जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आया है। अकीदे के तौर पर तो इस दीन के बुनियादी शख्सियत अल्लाह की जात है, लेकिन बुनियादी हवाले से मासूस दुनिया के अंदर इस दीन की जो मरकजी जात है, जो सेंट्रल पिवट है, जो सेंट्रल एक्सेल है, जिसके सिर पर सारा इस्लाम घूमता है, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब उसके बाद गर्बरून रसीदी, गर्बरून रसीदी, तमाम जो कुछ सीखना है, जो कुछ लेना है, जो कुछ अपनाना है, जो कुछ करना है, वो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लो, वहां से सीखो। गर्बरून रसीदी अगर वहां से नहीं लिया आपने, वहां से नहीं सीखा, वहां से नहीं अपनाया, तो इकबाल कहते हैं तमाम लह की असीरत, ये सब कुछ अबू लह वाला पड़ा था। तो मुस्तफा रखे गर्बरून रसीदी तमाम, तो जो कुछ लेना है, जो कुछ सीखना है, या अल्लाह से लेना है, या अल्लाह के रसूल से सीखना है, और यही जमात सामने की दावत है। कुरान और सुन्नत की दावत दे दो देखो, और पूरी दुनिया पर छा जा आ जाओ। सईद मोहिद्दीन अलैहिस्सलाम ने यह नारा उस वक्त मारा था जब इस बात से कोई बात भी नहीं था, अपने अपनी जात के हक के ऊपर कुरान और सुन्नत की बात कहां कर देखते, लेकिन असल बात है वो क्या, वो है गलबाए दीन, दीन का जोर, दीन की इज्जत, दीन की शान, ये मतलब है आपसे, और हर दौर के मुसलमानों से यही मतलब है। इससे नीचे अल्लाह राजी नहीं, इससे नीचे अल्लाह राजी नहीं होगा। ये जो हमने 20% दीन को अपनाया हुआ है, अपनी नमाजें, अपने रोजे, अपने जिक्र अज़कार, मीठी मीठी सुनते, दाढ़ी रख ली, टोपी पहन ली, पगड़ी पहन ली, मिसवाक रख ली, ये ठीक है, अपनी जगह पर सुनते हैं, और उनके से कुछ का आपको भी बड़ा शौक होता है, खाना खाने के बाद अपने शौक से कहते हैं कि मीठा भी ना लेना, ये भी सुनी मत, ठीक है, मानते हैं ये भी हिम्मत। वो कौन सी सुन्नत है जो नबी रसूल अल्लाह सलाम ने कभी नहीं छोड़ी, वो दो सोचे मक्के की 13 साल जिंदगी और 10 साल मदीना जिले की जिंदगी, अल्लाह के नबी ने ये दो सोचे कभी नहीं छोड़ी। एक दीन को ऊपर उठाने की कोशिश करता, दीन की हिफाजत करने की कोशिश करता, और इससे पहले एक सुन्नत है दीन की तरक्की और व्यवहार के लिए मनसूबा बंदी करनी, प्लानिंग करना। आज हम हर काम की प्लानिंग करते हैं, कभी इस दीन की तरक्की की प्लानिंग नहीं की हमने, घरों की प्लानिंग है, बच्चों की तालीम की प्लानिंग है, कारोबार वालों की प्लानिंग है, नौकरियों के अंदर तरक्की की प्लानिंग है, मोहल्ले की खुदाई का है, उसकी सड़कें बनानी है, गलियां बनानी है, बिजली लगानी है, खंभे लगाने हैं, ये करना वो करना, नहीं की तो हमने दीन की प्लानिंग नहीं की। ये नबी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुझे तो सुन्नत है, और हर मुसलमान पर लाजिम है जो इसकी प्लानिंग कर देता है कि वो इस दीन के लिए क्या करे।
मैं बीच की आयात छोड़ रहा हूं, थोड़ा पुराने पाक की बात आया अपने मजामीन के हवाले से बड़ी अहम है, और उनमें से जिस जिस चीज का हमें पता होता है हम आयतों में याद भी करते हैं। पुराने पाक की एक ऐसी आयत है जो हम सबको याद है, कोई मेरा ख्याल याद नहीं, तक मैं देख रहा हूं मुझे कोई ऐसा नजर नहीं आ रहा होगा जिसको ये आयत ना आती होती है। कौन सी आयत है जी? जी आयत ना उसी हम सब क्योंकि इसके फजाइल हम जानते हैं। सोने से पहले पढ़ो, सफर में जाते जाते पढ़ो, गाड़ी में पढ़ो, बाजार में पढ़ो, लिहाजा हम उसको पढ़ते हैं सुबह शाम हमारे हर नमाज के वक्त के बाद। नाम से मशहूर है कि मुसलमान का इस दुनिया के अंदर मुकाम क्या क्या, जो शख्स की कलमा वो है, जो शख्स की कलमा शहादत पढ़ता है उनका यकीन करता है और बड़े फख्र से कहता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, इसका मुकाम क्या है दुनिया में? याद रखिए अल्लाह के नाम मुसलमान का बड़ा मुकाम है और इस दुनिया के अंदर भी मुसलमान का बड़ा मुकाम है। आज हम अपने मुकाम से नावाकिफ हो गए, हम अपने आप को पहचान नहीं पा रहे अल्लाह के यहां क्या क्या है आपका। आप रूए जमीन पर अल्लाह की नुमाइंदगी कर रहे हैं, अल्लाह के आप सफीर हैं, अल्लाह के आप कासिर हैं, अल्लाह के आप नुमाइंदे हैं। यू आर द रिप्रेजेंटेटिव ऑफ ऑलमाइटी अल्लाह, आप अल्लाह की नुमाइंदगी कर रहे हैं। इसी वजह से आपका को याद करा दो मुसलमान अगर अपने मुंह से कोई गलत बात निकालता है तो अल्लाह उसको इतनी जल्दी छोड़ता नहीं है, क्योंकि जो जिसका नुमाइंदा होता है वो गलत काम करता है तो फिर जिसका नुमाइंदा होता है वो बदनाम होता है। अल्लाह फरमाते हैं इस तरह के काम ना करो मेरी बदनामी होती है। तुम मेरे नाम ले पाओ, मेरे चाहने वाले हो, मेरी नमाजें पढ़ने वाले, मेरे रोजे रखने वाले, मेरा हक रखने वाले, मेरा कुरान पढ़ने वाले, मेरा जिक्र करने वाले हो, तो तुम ऐसे काम करोगे तो फिर तो मैं तो बदनाम होगा। कसम खाली तो फरमाया पूरा होगा, कसम खाई है फरमाया पूरा होगा, नहीं कर सकता दस मिस्कीनों को खाना खिला, दस मिस्कीनों को खाना खिला, नहीं तो दस मस्किन को कपड़े पहना पहना, नहीं नया मैं तो मैं गरीब हूं मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता पर मैं नहीं मैं रोजे रहे तेरे इस बात से अल्लाह बदनाम होता है। और अल्लाह बदनाम होता है, अल्लाह का दीन बदनाम होता है, इस्लाम बदनाम होता है। एक दो मिसालें पढ़ना पड़ा तुम्हें और बहुत सी मिसालें दी जाती जाती है। आज हम अपने आप की पहचान नहीं पा रहे तो हम कौन हैं? तो उसके बाद है इस दीन को आगे बढ़ाना, ये किसकी जिम्मेदारी है? ये इन्हीं की जिम्मेदारी है, कलमाओं की जिम्मेदारी, मुसलमान की जिम्मेदारी। दुख की बात यह है कि हमें दूसरे मसाइल के अंदर उलझा कर असल काम जो हमारा था उसे हटा दिया गया। असल काम है दीन का गलबा, दीन का जोर, दीन की शान, दीन फैल जाए, गालिब आ जाए, और काफिर इसको आसानी से चलने देंगे। तालिबान की बात चल देखी है ना, हमारे सर सर ऊंचे हो गए, हम एक बलिसों पर उठ रहे इस गए हुए दौर के अंदर उन्होंने हमारे मुसलमानी का फर्ज रखा है, हमारी इज्जत रख ली है, वरना काफिर तो ये कह रहे थे ना कि हम तो खत्म कर देंगे। मेरे भाई यही असल काम है, असल हमारा काम ये है कि अल्लाह के दीन की इज्जत को गिरने ना देना, अल्लाह की दीन की इज्जत को पढ़ते जाए पढ़ते जाए। तो फरमाया ये असल में जाहिद फिल अल्लाह जिहाद है, अल्लाह के लिए जिहाद करो, अल्लाह के लिए जिहाद करो, मतलब अल्लाह के दीन के लिए जिहाद करो, अल्लाह के दीन के गलबे के लिए काम करो,
और लफ्ज जिहाद असल माने सब का समझ किसी मकसद के हुसूल के लिए पूरा जोर लगा लगा टू स्ट्राइव हाई हार्ड टू अचीव एन गोल पूरी मेहनत पूरा जोर लगा लगा और लामा जब लफ्ज जिहाद जो है यहां पढ़े लिखे लोग बैठे हुए ये मुजाहिदा का लफ्ज असल है ये बाब वफाला का लफ्ज मुकाबला का लफ्ज आपको सुना होगा मुकाबला कर होता है एक ही बंदा खुद ही मुकाबला कर रहा होता है नहीं कि नहीं भाई मुकाबला हो दो बंदों के दरमियान होता है दो ग्रोहों के दरमियान होता है दो कौमों के दरमियान होता है दो कल्पों के दरमियान होता है लतीफा सुनना तो बात समझ आएगी बच्चे दौड़ता वो घर आया अब्बा अब्बा मैं दौड़ के फर्स्ट आ गया मैं दौड़ के फर्स्ट आ गया तो बाप पूछता है बेटा कितने लड़के दौड़ रहे थे अब मैं अकेला ही दौड़ रहा था मैं अकेले दौड़ रहा था मैं अब्बल आ गया नहीं नहीं जिहाद के अंदर मुकाबले की कुवतें आएंगी सामने अपने नफ्स आएगा अपनी बरादरी आएगी अपना शहर मोहल्ला गली अपनी हुकूमत अपना इक्तदार सारे लोग मुकाबले में आएंगे और नबी अलैहि सलाम ने इन सब के साथ मुकाबला किया कि नहीं किया हम मुकाबले के लिए तैयार नहीं हुए अल्लाह फरमाते हैं जिहाद करो मेहनत करो अल्लाह की राह में जैसे उसका हक है आगे अल्लाह पाक फरमाते हैं तुमको अल्लाह ने इस काम के लिए क्यों लिया हर कलमा गो को अल्लाह पाक को इस काम के लिए छीन लिया यू हैव बीन सिलेक्टेड बाई ऑलमाइटी अल्लाह अल्लाह ने आपको चुना हुआ इस काम के लिए वो इस दबार का यह हमारा मुकाम है मुसलमान का मुकाम यही है कि अल्लाह ने हमें इस दीन की खिदमत के लिए इस दीन को तरक्की देने के लिए इस दीन के दिफा के लिए अल्लाह ने चुन लिया और फरमा इस दीन के अंदर को तंगी नहीं रखी अल्लाह ने बस वो अपनी मजबूरियों के लाल बड़ा करते हैं ये मजबूरी है मजबूरी मेरे भाइयों अल्लाह हमारा खालिक है अल्लाह हमारा मालिक है अल्लाह को हमारी कमजोरियों का अल्लाह को हमारी मजबूरियों का सारा भरा हर मसले के अंदर अल्लाह ने हमारा लिहाज रखा है तो मन कान मन को मरीज सफर अगर तुम मुसाफिर हो अगर तुम बीमार हो रोजे नहीं रख सकते तो दूसरे दिनों में रख लो नमाज खड़े होकर नहीं पढ़ सकते बैठ के पढ़ लो बैठ के नहीं पढ़ सकते लेट के पढ़ लो लेट के मसले चीजें नहीं लेट सकते तो कलबड़ के बाद लेट के पढ़ लो सर की हजारे से पढ़ लो हमारी मजबूरी को अल्लाह को पता है सारा लिहाज किया लेकिन फरमाया कि ये जो दीन का काम है दीन को तरक्की देने का काम है इसमें कोई तंगी है नहीं सबसे हम इस काम के लिए डट जाते हैं जो कौम इस दीन के साथ जुड़ जाएगी अल्लाह से डर की होगी मिल्लत इब्राहीम मिल्लत अली को इब्राहीम ये दीन को नया दिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम से चला हुआ इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस दीन के अंदर एक बुनियादी पत्थर था बुनियादी शख्सियत है अल्लाह की इताअत और अल्लाह की वफादारी का एक नमूना है इब्राहिम अलैहिस्सलाम और उन्हीं के पीछे जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की इताअत और अल्लाह की वफादारी का एक नमूना है और इसी नमूने को हमने लेकर चलना है इकबाल के शेर पढ़ा था हुई तो मुस्तफा राखे इसके की हम आओ जो कुछ सीखना है उधर से सीखो जो कुछ लेना है उधर से लो तो वहां से इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बात चल रही है अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जिक्र थोड़ा साफ हो ये मेरे नजर में कहां इराक कहां मिस्र कहां शाम कहां फलस्तीन कहां निजात कहां उस दौर में सारा इलाका फिर दिया अल्लाह की नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम और फरमाया कि उसी में तुम्हारे नाम मुसलमान रखा है
याद रखिए, मुसलमान के अलावा हमारा कोई नाम नहीं है। आज लोग हमें दूसरे नामों से बुलाने की कोशिश करते हैं और उनकी प्यारी में कुछ हमने अपने नाम को ही रखी लगी। अल्लाह के यहां हमारा नाम क्या है? उसके। और याद रखिए यहां पर, ये मुसलमान जो है इसमें जात नहीं है, इसमें सिर्फ सही रही है। हाँ, हमने इसको इसमें जात समझ लिया है। जैसे जैसा मल कुकर जट हो गया, मलकू का कुकर मलक हो गया, तो हम समझे मुसलमान का बेगम बेमानी मानी। नहीं नहीं, मुसलमान हकीकत में अल्लाह के यहां वो है जिससे मुसलमानों वाली सिफात आई है। अल्लाह के यहां ये चीज है, उसके अंदर मुसलमानों वाली सिफात है। उसके बाद फरमाया, पहले भी तुम्हारा ये नाम था, बाद में ये नाम। अब आगे कि रसूल की जिम्मेदारी क्या थी, अपने हमारी जिम्मेदारी क्या? रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दीन को हिजाज के कोने कोने तक पहुंचा दिया। 10 साल की मेहनत के अंदर 150 जगह लड़ी, बड़ी छोटी, हत्ता के जब आप दुनिया से गए तो 12 लाख रब्बा मीन के ऊपर अल्लाह का दीन नाफिज हो गया। जब अल्लाह के नबी दुनिया से गए, अबूबकर सिद्दीक खलीफा बने, सबसे नेक आदमी, फिर उमर फारूक बने, उनके बाद के नेक आदमी 13 साल, 11 साल, फिर हजरत उस्मान अली आए रजी अल्लाह अन्हु, 13 साल, फिर हजरत अली आए 5 साल, फिर इमाम हसन आए 6 महीने के लिए। आखिरी सहाबी जो कुरान था वो कौन है? 20 पाकिस्तान अकेले यार, हमको मामूली लोग नहीं, अपने आप जो मेरे भाई को पहचान। तो फरमाया इस तरह रसूल तमाम लोगों पर गवाह बने। आपके हज के मौके पर अल्लाह के नबी ने लोगों से गवाही दी, अयोहन्नास हल बल्लग दो, लोगों मैंने तुम्हें अल्लाह का दीन पहुंचा दिया, मैंने पहुंचा दिया। लोगों ने कहा अल्लाह के नबी आपने पहुंचाया ही नहीं, बल्कि पहुंचाने का हक अदा कर दिया। आप अल्लाह गवाह रहे। मेरे भाइयों, यही जिम्मेदारी आपकी और मेरी है। हम ये समझते हैं अल्लाह के नबी पहुंचा के चले गए तो बस ये तमाम खबर है भाई। उसी काम को सहाबा ने टेक ओवर कर लिया, अपने ले लिया था। वो तो 12 लाख का इलाका लेकर गए थे अल्लाह के नबी, उसके ऊपर हुक्मरान थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सहाबा कहां तक ले गए? उसको 60 लाख में ले गए। ये दीन इस्लाम का, ये हमारी जिम्मेदारी है। और इस हवाले से मुझे रात को पूछा जाएगा, तुम भी हर हर शख्स का जवाब बनाया जाएगा। याद रखिए, आपके मोहल्ले गली के अंदर घर के अंदर ऐसा मसला ना हो जिसको आपका पैगाम ना पहुंचे। हर जगह पहुंचे अल्लाह के पैगाम ना पहुंचाएं। अब ये काम करना कैसे है? ये मुश्किल काम का इब्तदा से लेकर इंतहा तक कल्बे तक काम करना सारा मुश्किल काम है। लेकिन फरमाया 3-4 काम तो कर लोगे ना तो ये आसान हो जाएगा। नमाज को कायम रखो, नमाज को पढ़ो, नहीं उसको कायम रखो। नंबर 2, आत्म सरकार अपने मालदार लोग से बात करते हैं। और किसी की फरमाया अल्लाह से जुड़ते हो, वाह तसव्वुफ दिन का अल्लाह से जुड़ते रहते हो। अल्लाह के साथ कैसे जोड़ा जाएगा? अल्लाह के दीन का काम करेंगे तो जुड़ेंगे, अल्लाह के दीन का काम नहीं करेंगे तो फिर नहीं जुड़ेंगे। फरमाया भले मने मौला, तो कैसा अच्छा तुम्हारा मौला है, भले मने वसी, और कितना अच्छा वो तुम्हारा मददगार है। उस अल्लाह के दाम को थाम के रहना ये दीन का मगज है, ये दीन का बुनियादी पत्थर है, ये दीन का बुनियादी असल है। अपने आप को अल्लाह के गिर्द, अल्लाह के दीन के गिर्द और अल्लाह के नबी के गिर्द घुमाते रहे। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। हमारा जो बकिया प्रोग्राम है उसमें हमारे जो मेहमान आए हैं उसकी तरबियत कुछ इस तरह से है कि इसके बाद खसूसी खिताब मोहम्मद बिलाल भाई का जनरल सेक्रेटरी है जमात इस्लामी जिला अटक के, उसके बाद हम लोग इजमाई नमाज अदा करेंगे ऊपर वाले हॉल में, और फिर उसके बाद चाय का प्रोग्राम होगा और कुछ रिफ्रेशमेंट होगी आपके यहाँ। मैं अपने आखिरी और खसूसी खिताब के लिए दावा देता हूँ मोहम्मद बिलाल भाई को, जो कि जनरल सेक्रेटरी है जमात इस्लामी जिला अटक के। आपका टॉपिक है ब्लॉक कोड तक तंजीम साजी क्यों और कैसे की जाए।
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. صدق اللہ العظیم. نہایت ہی قابل احترام محترم جناب قاضی نور امین صاحب, امیر جماعت اسلامی تحصیل حسن ابدار, محترم جناب قاضی فخر الاسلام صاحب, امیر جماعت اسلامی حسن ابدار شہر, اور حال میں موجود عظیم ارکان و کارکنان. آج کا جو پروگرام ہے یہ پروگرام 12 ستمبر کی دوراتا عوام مہم جماعت اسلامی پنجاب میں شروع ہو رہی ہے, اس حوالے سے پورے ضلع اڈہ کے اندر تمام مقامی جماعتوں میں ورکر کنونشن کا انعقاد کیا گیا ہے, ان میں سے حسن ابدار شیخ بھی آج کا یہ پروگرام ہے. اور آپ کے سامنے پروفیسر صاحب نے ہماری بہت اچھی انداز میں رہنمائی کی ہے کہ یہ اقامت دین کا کام کتنا ضروری ہے, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اس کے فضائل کیا ہے. یہ ساری چیزیں آپ نے سن لی تھی. ہمارے جو پروگرام ہے یہ پروگرام ہم نے پورے ضلع کے اندر ایک ہی ایجنڈے کے مطابق ترتیب دیا ہے, اور اس کے اندر ہم نے زیادہ تقاریر یا زیادہ تفصیلی جو ہے نہیں رکھا. صرف ہم چاہتے تھے کہ ہم اپنے تمام مقامات کے اوپر جتنے بھی ہمارے ورکرز ہیں, کارکنان ہیں, جو ہمارے متعلقین ہیں, ان سب کو ہم جمع کریں اور ان کے ساتھ ساتھ ان کی ایک تذکیر کریں کہ یہ جماعت کا کام اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہماری ذمہ داری ہے. یہ دین کی طرف, خیر کی طرف لوگوں کو بلانا, اقامت دین کی جدوجہد, یہ ہماری اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ذمہ داری ہے. تو یہ ذمہ داری ہم ادا کرنے کے لیے ایک درس قرآن ہم رکھیں, اس میں تذکیر ہو, ہم سب کی تذکیر ہو, اور اس کے ساتھ ساتھ پھر ہم ایسا پروگرام اس میں رکھیں کہ ہم آئندہ جو آنے والے دن ہیں اس میں اپنے کارکنان اور ارکان کو اہداف بھی دیں کہ ہم نے آئندہ دنوں میں کون سا کام کرنا ہے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ آپ نے اس کے اندر ایک یہ بھی موضوع رکھا تھا کہ جتنے بھی ارکان و کارکنان یہاں شریک ہوں گے, وہ اگر کوئی سوال کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے, ان کے ذہن میں ظاہر بات ہے جماعت کے حوالے سے سوالات ہوں گے, اس مہم کے حوالے سے سوالات ہوں گے, تنظیم کو آگے بڑھانے کے حوالے سے سوالات ہوں گے, وہ بھی جو ہے اس پروگرام کے اندر پہنچ سکتے ہیں. محترم سامعین, میرا جو موضوع ہے میں انشاءاللہ اذان کے لیے مختصر وقت ہے, اور میں اپنے مختصر وقت کے اندر جو کچھ ضروری باتیں ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ دوں گا. بلاک بورڈ کی تعریف یہ ہے کہ ایک ووٹر لسٹ ہوتی ہے جس کے اندر ووٹرز کی تعداد ہوتی ہے, بعض لسٹوں کے اندر تعداد جو ہے 100-150 سے شروع ہوتی ہے اور 1500-1600 تک ہوتی ہے, یعنی بعض لسٹوں کے اندر 400, 200, 250, 900, 1000, 1400, 1600 تعداد ہوتی ہے اس کے اندر. اور جماعت اسلامی ایک تحریک کا نام ہے, یہ ایک باقی سیاسی تنظیموں کی طرح کوئی تنظیم نہیں ہے کہ بس اس کا کام صرف الیکشن کے دنوں میں ہے, اس کے بعد یہ بالکل اپنے گھروں کے اندر چلے جاتے ہیں, آرام کرتے ہیں, بس ہمارا کام ختم ہو گیا. امیر جماعت محمد سراج الحق صاحب نے گزشتہ کچھ دنوں میں ایک مرکزی تربیت گاہ میں گفتگو کرتے ہوئے ایک بات کہی, اور جماعت اسلامی کا پہلے دن سے یہی مقصد تھا. انہوں نے کہا کہ جماعت اسلامی کا مقصد ہر کس طرف یہ نہیں ہے کہ وہ جو ہے اسلام آباد کے اندر جو ہے اسلامی حکومت قائم کرے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ وہ چاہتی ہے کہ میرا جو کارکن ہے, میرا جو رکن ہے, یا میرے ساتھ جو متعلق بندہ ہے, اس کی انفرادی زندگی کے اندر بھی اسلامی احکامات اس کے اوپر وہ نافذ ہو جائے, اس کے مطابق عمل کرے. اس لیے جماعت اسلامی چاہتی ہے کہ فرد کی بھی اصلاح ہو اور معاشرے کی بھی اصلاح ہو, اور یہ معاشرے کی اصلاح جو ہے یہ ایک انسان اکیلا نہیں کر سکتا. مثال کے طور پر میں اگر چاہوں کہ میں یہاں پر اصلاح کے لیے اٹھوں اور حسن ابدار شہر سے ایک ایک بندے کے ساتھ ملوں اور اسے کہوں کہ آپ یہ کریں آپ وہ کریں, تو اس سے فساد پیدا ہوگا, اس سے اصلاح نہیں ہوگی.
ये अगर काम होगा तो ये इत्माइयत के जरिए होगा, हम मिलकर करेंगे तब ये इस्लाह का काम होगा। इसलिए मैंने आपके सामने जो कुरान मजीद की जो आयत तिलावत की है, इसमें भी अल्लाह तबारक व तआला ने यही फरमाया कि तुम में से एक ग्रोह होना चाहिए जो लोगों की जो है वो खैर की तरफ लोगों को दावत दे। खैर क्या है? अमर बिन मारूफ और नहीं अमर मुनकर। मोहतरम सामीन, मैं ब्लैक बोर्ड की बात कर रहा था। ब्लैक बोर्ड वोटर लिस्ट होती है और वोटर लिस्ट के अंदर जितने भी हमारे वोटर हैं, हम चाहते हैं कि हम अपने तमाम वोटर को अपने साथ जोड़ें। उसके लिए हमारी जो है अलहम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी का ये एजाज हासिल है कि जमात इस्लामी की तंजीम नीचे तक मौजूद है, मकामात तक मौजूद है, तहसीलों में मौजूद है, यूनिवर्सिटियों में मौजूद है, शहरों में मौजूद है। लेकिन जमात इस्लामी चाहती है कि ये तंजीम जो है ब्लैक बोर्ड से तक जाए तो बिल्कुल आखिरी हद है, और वहां तक जाकर हम एक एक फर्द तक पहुंचे, सिर्फ इलेक्शन के दिनों में ना पहुंचे बल्कि साथ साथ जो हमारा दरस कुरान के हरकजात हैं, हमारा तरबियती हरकजात हैं, उनके अंदर भी उन लोगों को शामिल करें, उनकी तरबियत भी करें, उनको एक अच्छा इंसान भी बनाएं और अच्छा पाकिस्तानी भी बनाएं, और साथ साथ अपने साथ जो है उनको जोड़े उस इस्लामी हुकूमत के लिए, उस इस्लामी निज़ाम की जदोजहद में अपने साथ शामिल करें। मोहतरम सामीन, इसके लिए जमात इस्लामी चाहती है कि हमारा नीचे तक नज़म कायम करें। इसके लिए ये 12 सितंबर से जो हम मुहिम शुरू कर रहे हैं, इसके अंदर हम चाहते हैं कि तमाम ब्लॉक बोर्ड से तक हमारे कम अज़ कम हर ब्लॉक बोर्ड के अंदर 5 अफराद हों, और 5 अफराद पर मुश्तमिल एक तंजीम हो, और उनमें से कोई सदर हो, उसके साथ सेक्रेटरी हो, उसके अंदर फिर जो है नौजवानों भी हो, उसके साथ साथ खवातीन के अंदर भी काम हो, क्योंकि हमारे जो आबादी है उसका 90% तो खवातीन है, उनके अंदर भी हमने काम करना है, तो उनका भी हमने हमारे साथ वो शामिल हो और इस काम को हम आगे बढ़कर चले। अब ये हम ये काम करना किस तरह है, इसके लिए इंशाल्लाह 12 सितंबर से जब आवाज होगा उसमें ये जो हमारे वर्कर हैं, ये कारकुनान हैं, मैं आपके सामने जमात इस्लामी की तारीख के तारफ पेश नहीं कर सकता, क्योंकि मसला ये है कि आप सारे जमात के अरकान कारकुनान हैं, आप जमात इस्लामी से वाकिफ हैं, जमात इस्लामी के प्रोग्राम में आते हैं, आप जमात इस्लामी की दावत से, जमात इस्लामी के तरीक़ेकार से वाकिफ हैं। मैं सिर्फ आप तक ये पैगाम पहुँचाने के लिए आया हूँ कि ये जो हमारा फरीजा है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से हमारा जो फरीजा हमारे ऊपर आयत किया गया है, इसको हम लोगों तक पहुँचाएं, इसके लिए कोशिश करें। शहादत आल अंदाज का जो फरीजा है, इसको लोगों तक पहुँचाने के लिए जो कोशिश है वो मुनज़्ज़म अंदाज से, इसके लिए इंशाल्लाह जो है ये ब्लॉक बोर्ड से तक हमारे तंजीम है इसको, और ये फिर जो हमारा ये ब्लॉक बोर्ड से तक तंजीम है, ये आइडिया जो है हमें जो हमारी बरादर तंजीमत हैं, बरादर तहरीकत हैं, जो मिस्र की इस्लामी तहरीक है फॉर मुस्लिम उनकी तरफ से, और जो तुर्की की इस्लामी तहरीक है उनकी तरफ से, ये हमें जो है मरकज को ये उन्होंने एक राय दी होगी कि आप अपनी तंजीम को नीचे तक लेकर जाए। अब हम अगर इसका जायजा लें तो हमारी जो तुर्की की इस्लामी तहरीक है उसमें आज तक तैयब अर्दोगान उसके रहनुमा हैं, वजीरे वहाँ पे सदर भी हैं। अब उनका आप जायजा लें कि वहां पर फौजी बगावत होती है और वो खुद मौजूद नहीं होते, लेकिन उसके बावजूद सारी आवाम उनके साथ खड़ी हो जाती है। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह है कि वो नीचे तक वो तमाम उनकी तंजीम मौजूद होती है, वो सारे उनके कारकुनान मौजूद होते हैं, उनका एक काम होता है, उनका वर्क होता है। जमात इस्लामी की एक तहरीक है, वो चाहती है कि हमारा वर्क भी नीचे तक हो, ताकि कल जब 2023 का इलेक्शन हो, बल्दियात का इलेक्शन हो, उसके अंदर हम अपने कारकुन को भी मुतहरक कर सकें, अपने वोटर को भी मुतहरक कर सकें, और हमारे जो मुतहरक लोग हैं उनको भी हम मुतहरक कर सकें। मोहतरम सामीन, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग जो है इन बातों पर अमल भी करेंगे, और ये जो पैगाम है आप लोगों का, आप बाकी जो हमारे साथ ही यहाँ पर आज इस शरीफ उधर की वजह से शरीक नहीं हो सके, वो उन तक भी आप ये पैगाम हो। इसका आगाज इंशाल्लाह 12 सितंबर से होगा, और हमारे जो शहर के अमीर हैं और शहर का जो नज़म है वो इंशाल्लाह आपके साथ रबते भी करेंगे। शहर के अंदर जितने भी ब्लॉक बोर्ड हैं, जिस जिस मोहल्ले के अंदर हमारी आबादी जहाँ पर अरकान मौजूद हैं, कारकुनान मौजूद हैं, उनकी लिस्टें यहाँ पर मौजूद हैं इंशाल्लाह, और उस लिस्टों के मुताबिक वो साथ ही उनकी जिम्मेदारी लगाएंगे, और जिम्मेदारियों के साथ साथ उनको फिर इंशाल्लाह काम भी देंगे कि वहाँ पर दरस कुरान के अखराजात भी कायम करें, और जब बल्दियात आए तो उसके अंदर वो वोटर को भी मुतहरक करें, और जब जनरल इलेक्शन आए तो उसके अंदर अपने वोटर को मुतहरक करें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। उसके लिए आप लोग नमाज की तैयारी करें,
ऊपर हाल में नमाज के लिए जगह मौजूद है, उसके बाद आप सारे मौके तक आएंगे और आपके लिए रिफ्रेशमेंट का निजाम इंतजाम हुआ है और यही कभी काम तामी हुआ करें। ये एक मिनट तशरीह रखें, अगर ये जो दरस कुरान हुआ है या जनाब बिलाल भाई ने जो बातचीत किया है या इंतखाबात के हवाले से किसी साथी ने कोई सवाल करना है वो सवाल कर सकता है, किसी किस्म का भी सवाल है उसके लिए मैं तुम्हें ईद है तो वो ये पाँच मिनट है पाँच दस मिनट ये सवाल कर सकते हैं आपको जवाब मिलेगा। अच्छा, ब्लैक बोर्ड के बारे में भाई ने सवाल पूछा है। ब्लैक बोर्ड हमें आपने बताया कि ये वोटर लिस्ट होती है जिसमें है वोटरों की तादाद एक आप इलेक्शन रिजल्ट में देखते होंगे और ये लिस्ट मौजूद होती है उसके अंदर वोटर की सारी तादाद मौजूद होती है, इसमें मुख्तलिफ तादाद आबादी के लिहाज से वो उन्होंने मोहल्ले तकसीम की होती है और उन मोहल्लों के ऊपर जो है कि उन्होंने ब्लैक बोर्ड बनाया होता है और उन ब्लैक बोर्ड के ऊपर फिर वो नीचे ब्लैक बोर्ड है उसके ऊपर फिर वार्ड है और फिर वार्ड के ऊपर विलेज काउंसिल है, विलेज के ऊपर फिर जो है यूनियन काउंसिल है, इस तरह ये ब्लैक बोर्ड की एक तरकीब है। بسم اللہ الرحمن الرحیم، بڑا اچھا سوال ہے آپ کا۔ ہم عام طور پر الیکشن کے دنوں میں ایک کتابچہ نکال کے ہیں سب لوگوں کو تسلیم کرتے ہیں کہ ووٹ کی شرعی حیثیت کیا ہے۔ میں نے اپنے درس کے اندر آپ کو بتایا کہ آپ ہیں کون، آپ مسلمان ہیں، آپ اللہ کے نمائندے ہیں اس پوری زمین پر، آپ اس بات کے پابند ہیں کہ آپ کا ہر ہر کام قرآن اور سنت کے مطابق ہو، اس کی دلیل آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ ووٹ کی جو شرعی حیثیت ہے وہ آپ کو ذہن میں رہنی چاہیے، یہ کوئی ایسی ویسی چیز نہیں ہے بس آپ پرانے کو دے دو پرانے کو دے دو، آپ اس کے جواب دیں گے، آپ سے اللہ پوچھے گا من یشفع شفاعة حسنة یکل لہ نصیب منہا ومن یشفع شفاعة سیئة یکل لہ کفل منہا، جو شخص کسی اچھے کام کی کسی اچھے شخص کی سفارش کرے گا اس پر اس کو اجر ملے گا، کتنا اجر ملے گا؟ من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا، آپ ایک ووٹ دیں گے اللہ دس کا اجر ملے گا۔ ومن یشفع شفاعة سیئة، جس نے کسی برے شخص کو ووٹ دیا پورے کام کے لیے ووٹ دیا اس کا بوجھ اس کو اٹھانا پڑے گا، یہ معمولی بات بات ہے، یہ تو اس کی شرعی اہمیت ہے۔ دوسری اہمیت کہ یہ ایک امانت ہے، امانت کے بارے میں اللہ تعالیٰ کیا لکھے ہیں، ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها، اللہ پاک تمہیں یہ حکم دیتا ہے کہ اس امانت کو اس کے اہل کے حوالے کرو، اور اہلیت سے مراد کیا ہے؟ مسلمان کی اہلیت کیا ہوگی؟ نیک ہو، نمازی ہو، پرہیزگار ہو، معاملات کو سمجھتا ہوگا۔ الحمدللہ اس حوالے سے جماعت اسلامی کا اپنا ایک ریکارڈ ہے، ہم نے کبھی معیار سے گرا ہوا بندہ الیکشن میں کھڑا نہیں کیا، صاحب کردار، صاحب علم، صاحب تجربہ۔ اور یہ بعض وقت ہم بڑے تنگ ہو کر ہوتا کھڑا کرتے ہیں کیونکہ الیکشن بہت مہنگا کام ہے، لیکن صرف اس وجہ سے کہ نیک لوگ یہ نہ کہیں کہ جی میدان کے اندر کوئی نیک بندہ تو تھا ہی نہیں اس لیے ہم چوروں کو چپوں کے ووٹ دیتے ہیں، یہ عذر نہیں ہے۔ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں جی جماعت اسلامی نے چونکہ جیتنا نہیں ہے لہذا ہم چوروں کو ووٹ دیں گے، ایمان سے بتاؤ یہ دلیل ہے کہ چونکہ جماعت اسلامی نے جیتنا نہیں لہذا ہم چوروں کو ووٹ دے دیں گے؟ چوروں کو ووٹ دے کر آپ چوکو سال سے دیکھ ہی رہے ہیں نا کہ ملک کا بیڑا غرق کر دیا گیا ہے اور اسلام دشمن عناصر ہے سارے کا سارے، سینٹ سے پیچھے بل پاس ہوا ہے ڈومیسٹک وائلنس کے نام سے، گھریلو دہشت کے نام سے، پتہ ہے آپ
तीनों पार्टियां इस पर इकट्ठी हुई। एक दृष्टि के आप सुन ले, आपको रोज जगाने आए, बेटा बाप के खिलाफ थाने चला गया कि जी मैं नाफरमान हूं, तो बाप ने मेरा सुरक्षा बंद कर दिया। पुलिस बाप को पकड़ के ले गई, 3 साल क्या पहुंचा, 5 लाख रुपए जुर्माना इसकी सजा दी गई है। बंदा इनसे पूछे कि बाप को पकड़ के तुमने जेल में डाल दिया, अब बच्चों को खर्चा करके तुम्हारा बाप दे रहा है, इतनी अकल भी नहीं है। लड़का घर में कोई लड़की ले आया और बाप ने गुस्से से देखा है, उसके खिलाफ पर्चा हो जाएगा बाप के खिलाफ। लड़की घर में लड़का ले आई है, उसके खिलाफ बाप को ही एक्शन नहीं कर सकता। ये सेनेट के अंदर बिल पास हुआ है, तीनों जमातों ने उसको पास किया, सिर्फ जमात इस्लामी के एक होकर उनके सेनेटर मुश्ताक साहब साहब वो इंग्लिश में पढ़े लिखे थे, क्लियर थे, लेकिन वो बाहर बिल पास हो गया है। आखिरी बात, बीवी से आप उसी शादी की बात भी नहीं कर सकते, तलाक की बात करेंगे तो बीवी थाने चली जाएगी और आपको GPS का इलेक्ट्रॉनिक कड़ा पहना दिया जाएगा, और जैसे ही आपने दोबारा बीवी के साथ गुस्से से देखा तो इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल थाने में चले जाएंगे और पुलिस आपका आकर आपका अरेस्ट कर लेगी। इस मुल्क के अंदर हो रहा है, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर, जबकि आईन में लिखा हुआ है कि कोई भी कानून कुरान और सुन्नत के खिलाफ नहीं बनाया जाएगा, लेकिन यार लोगों ने बना दिया, ये इन लोगों ने किया, ये हमारे नुमाइंदे हमारे मित्र भी शांति करेंगे, आपका गुना आपके जिम्मे आएगा। तीसरी चीज जिसकी हैसियत है वकालत, अल्लाह ना करे हम कचहरियों में जाए, लेकिन कभी आप कचहरी जाए तो वकील कैसा नहीं सकते, नालायक वकील कभी किया जो आपका मुकदमा हार जाए। इनमें से कोई बंदा आवाम का मुकदमा पेश करने की अहलियत ही नहीं रखी, वजह इसका क्या कि वो आपके मसाइल से वाकिफ ही नहीं है, वो आपकी कैटेगरी के लोग ही नहीं है, वो आपके मसाइल को समझते ही नहीं है, वो समझते हैं कि आपके लिए गली बना देंगे, नाली बना देंगे, खम्मा लगा दिया, आपके मसाइल यार ये मसाइल है। ईमान से बताया गैस का फिल्टर सही लगता है आपका, बिजली का ठीक है, 25 साल हमने एक मस्जिद रजिस्टर करानी है, 25,000 रुपया मस्जिद की रजिस्ट्रेशन में जाऊंगा, दे दे क्या कहता है ये मानने का है बोले। तो मेरे भाइयों ये वोट मामूली चीज नहीं है, किसी के कहने पर ना दे, खुद अपन वोट खुद उठाए, बस बस अजान का वक्त अजान हो गई, नमाज के लिए चले उठा। इस्लामी पाकिस्तान ही खुशहाल पाकिस्तान है, इस्लामी पाकिस्तान ही खुशहाल पाकिस्तान है, इस्लामी पाकिस्तान ही इस देश की पहचान है, इस्लामी पाकिस्तान ही खुशहाल पाकिस्तान है, इस्लामी पाकिस्तान ही खुशहाल पाकिस्तान है। जुल्म के ऐवा पसीले जबर की तोड़ेंगे हम, मगरबी तहजीब के पीछे नहीं दौड़ेंगे हम, राबता कुरान सुन्नत ही से अब जोड़ेंगे हम, उस्वे अहमद में ही इज्जत है अजमत शान है, इस्लामी पाकिस्तान ही खुशहाल पाकिस्तान है, इस्लामी पाकिस्तान ही खुशहाल पाकिस्तान है। नंग मिल्लत पे वडेरे खान जागीरदार है, साई के लिबादे में छुपे बदकार है, कौम की शहरग पे बैठे भेड़िये खूंखार है, जालिमों से कौम की हमने छुड़ानी जान है, इस्लामी पाकिस्तान ही खुशहाल पाकिस्तान है, इस्लामी पाकिस्तान ही खुशहाल पाकिस्तान है। दोस्तों है एक अमानत जिंदगी अल्लाह की, से शर्मिंदगी बेबंदगी अल्लाह की, फर्ज है
बंदगी अल्लाह की बंदगी ये रब पे अपनी जान भी कुर्बान है। इस्लामी पाकिस्तान ही खुशहाल पाकिस्तान है। इस्लामी पाकिस्तान ही खुशहाल पाकिस्तान है।